सो ये मैप हमने ले लिया है। So the train that you're seeing, according to the World Guinness Book of World Record, this is the world's most steepest train. And 3, 2, 1. Yes, there you go. ये तो बड़ा एक्सट्रीम लेवल एक्सपीरियंस होता है क्या? Guys, update is we have to abandon Three Sisters. चलो लेट हो गए। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। वेलकम बैक टू QURESHI-LOGS। बड़े अरसे बाद फिर से आपसे मुलाकात हो रही है और आज का जो व्लॉग है वाह सुभान अल्लाह होने वाला, ब्यूटीफुल। क्योंकि हम कर रहे हैं सिडनी को डिस्कवर इस बार इस व्लॉग में। बड़ी अरसे से मैं सोच रहा था कहीं घूमने के लिए, तो फाइनली मौका मिल रहा है। और आज मैं बड़े अरसे से जो सुनता आ रहा हूँ लोगों से कि खूबसूरती का मंबा है, और वो है दी ब्लू माउंटेन्स। तो जी आज का व्लॉग थोड़ा लंबा हो सकता है, बट इट वुड बी सो सीनिक, इट वुड बी सो ब्यूटीफुल कि यू डोंट वांट टू मिस इट। तो आपने अभी तक अगर चैनल को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ कर लें। और आपको क्वालिटी अच्छी लग रही है ना, क्योंकि अब ये है आईफोन 16 प्रो मैक्स के से, पहले 11 से करता था तो इतनी व्यू अच्छा नहीं आता था, मुझे खुद ऑडियो नहीं इतनी मज़ेदार लगती थी। सो आई होप आपको ऑडियो अच्छी लग रही हो। सो अगर अभी तक आपने क्या कहते हैं मुझे पहले बता दी चैनल नहीं किया तो कर लें। एंड अब मैं ज़्यादा देर इसको होल्ड नहीं कर सकता। आई हैव टू पिक माई वन फ्रेंड, पता नहीं वो कैमरा शायद थोड़ा आता है कि नहीं कैमरे में, लेकिन आई हैव टू पिक हिम फ्रॉम द सिटी। और फिर हमने ब्लू माउंटेन जाना, आज बोट ड्राइव है मेरे लिए। सो इसको चलते हैं। एंड मैं सोच रहा हूँ कि आपको डायरेक्ट स्पॉट से मिला जाए, क्या आपको ज़्यादा दिखाना है? ठीक है, तो मिलते हैं हम डायरेक्ट स्पॉट से। So here we are in the Blue Mountains, and ये इस इलाके का नाम है द Scenic World. You can see around, it's a very beautiful spot. And we are going in. हमारा सेशन बहुत जल्दी आ रहा है, so we just have to go. So ये मैप हमने ले लिया है, रिस्ट बैंड हमारा हो गया, टिकट्स डन है। सो बेसिकली हम पहले ट्रेन से जाएंगे नीचे फॉल वैली में, और उससे हम थोड़ी सी 10 मिनट की वॉक करके जाएंगे डायनासोर वैली। फिर हम ऊपर आएंगे और फिर हम एक केबल वे लेंगे जो अक्रॉस द एयर हमें दूसरे स्पॉट पे लेके जाएगी। सो दिस इज़ हाउ द ब्यूटीफुल ट्रैक तो नहीं, क्या तो ये आप देख सकते हैं। सो breathtaking व्यूज ऑफ द ब्लू माउंटेन। अभी हम केबल वॉक लेकिन पहले अभी हम ट्रेन लेंगे, बट फिर ऊपर से केबल वॉक करेंगे और नेक्स्ट वहाँ पे हम जाएंगे। वहाँ पे वी विल सी कटुम्बा फॉल्स एंड दी थ्री सिस्टर्स, जो कि बड़ा आइकॉनिक प्लेस है सिडनी का। इफ़ यू the train that you're seeing, according to the World Guinness Book of World Record, this is the world's most steepest train, and I and Hamza will be boarding on it. Go Hamza square. So we will go this steep. 本当だ。 Make sure all your bits and pieces are inside. Arms, legs, jackets, bags. Bits and pieces. Here we go. Thank you. Hey, welcome aboard everybody. You are on the Scenic Railway. My name is Liam. I'm your driver. We're going to head down into the beautiful Jamison Valley below. Now, just a little reminder, please keep your heads up any loose ends or items for children. It is a Scenic Railway after all. For the timing. Wow. Jesus. Wow.
and the Blue Mountains Valley. You can see how steep we are, and we हमने steep और जाना है. What the? Beautiful folks, welcome down to the gorgeous Jamison Valley. When the train comes to a complete stop, we're going to open up doors on the left-hand side. All must exit the train, so please head up the stairs and across the railway bridge. We've got the option of the 30 and 50-minute boardwalks, 30p Dinosaur Valley, of course. You can see the next topic things go down to the 30-minute boardwalk. Of course, when you're ready to come back to the top, you'll need to make your way back to the railway. You'll be lining up. जो मैं आपको अभी दिखाने लगा हूँ, it's going to be breathtaking. 1, 2, 3. See what I mean now? Like, did you see that we actually went through a tunnel? Or did you not notice the tunnel because of screaming at us? This is beautiful. So this is a dinosaur valley. So we have to go down deep. जाना पड़ेगा. वहाँ पे dinosaur valley है. Into the Jamison Valley now. Deep in the valley of the mountain. Oh yeah, dinosaur. Oh, we have our first dinosaur. अभी तो हमने बहुत नीचे जाना है. And you can see this is beautiful. ये कोई वो नहीं है, inorganic नहीं है. It's falling from the top. Lucky. थक गया हूँ मैं बहुत ज़्यादा. फोकस ये ड्रामे देखने पड़ रहे हैं. ये गिर गया हो ना पत्थर. वो देख डायनासोर का अंडा. हमसे भाई पूरी 30 मिनट्स की ट्रेल की है हमने. इन 2 डायनासोर के अलावा हमें क्या नजर है? नहीं, डायनासोर किधर है? और उसके अलावा एक ये है, गरीब का बच्चा, ये पैदा हुआ अभी. It looks like you. ओके, अब तुम कंप्लेन नहीं कर सकते ना. तो अब हम ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं जो कि वापस ऊपर लेके जाएगी. इस टाइम विल गो अप. और आप ये देख सकते हैं तो सनलाइट का ब्लॉक इतना आसान भी नहीं था जितना मैंने सोचा था. So we are done with the train and trek, but अभी तो हम halfway गए हैं. We still have to go to the other side, this time on a cableway, and let's see what's waiting for us. Now you can see some beautiful things out the windows today. But I'm going to start by talking about this here glass floor in the middle of the cabin. If you're standing on the glass floor, check it out, look down below. 3, 2, 1, yes, there you go. Alright, looking out the right hand side window, you're seeing the Jamison Valley here, my friends. Jamison Valley, there is another track here. We are going about from there, and the views are beautiful. So we are going towards culturally significant Three Sisters. किसी के पाँव पे रखने का था. Yeah, the Three Sisters are up here.
It's yeah, for me it's called Northern Rock, so it's a sibling that was institutionalized. बाय बाय। चलो बेसिकली हम उस तरफ थे और अब हम ट्रैक 2 की तरफ आ चुके हैं। उसने हमें वार्न तो किया है कि 3 सिस्टर्स आपकी मदर सिस्टर कर सकती है, लेकिन हमजा कहता है मैंने चैलेंज लेना है, हमें डन करें। और चलो आपको दिखाते हैं। पढ़ो 1 2 3। So हम बेसिकली वॉक कर रहे हैं अलॉन्ग विद द क्लिफ। इट्स बेसिकली कि हम एक माउंटेन के ऊपर वॉक कर रहे हैं, काइंड ऑफ हाइक ही है। Things are going to be very challenging, but we have taken the challenge. लेकिन अगर हम इन बिटवीन छोड़ भी दें तो इट्स ओके। आफ्टर ऑल आगे देखते हैं, वी आर नॉट प्रोफेशनल्स। ये तो बड़ा एक्सट्रीम लेवल एक्सपीरियंस होते हैं क्या? ये ट्रेल है हमारी 1.4 किलोमीटर्स के ट्रैक है, लेकिन द काइंड ऑफ डिफिकल्टी है मुश्किल। अभी ऊपर जाना है, मज़े की बात नहीं है। कोई नहीं, चढ़ते हुए तो चढ़ ही जाएंगे, असर होला तो उतरते हैं। स्टेयर्स देखो भाई, और ये देखो पीछे। यार ये तो तू है मोहम्मद अली सतपारा, मैं साजिद सतपारा। अब सस्ता जोक ना मारी कि मैं तेरा प्यो हूँ, मुझे पता था उन्हें सस्ता जोक मारना है। भाई 20,000 व्यूज चाहिए इस ब्लॉग पे, करेंगे? So guys, update is we have to abandon 3 sisters. हम लोग डिहाइड्रेट कर गए हैं, we are still 30 minutes away from, and आप देख सकते हैं it's too tough. So this is all for it. I hope you loved the vlog. You can see पानी नहीं है तो हम डिहाइड्रेट हो चुके हैं ऑलरेडी। So we have to get back. I'm so sorry. 3 sisters का व्यू नहीं देखा। ओह पागल है। So that's it for now. If you like the vlog, like, share and subscribe. हम आपसे वादा करें कि आपको 3 सिस्टर्स दिखाएंगे और नहीं दिखाएं, ऐसा हो नहीं सकता। थैंक गॉड टू समवन जिसने हमें रास्ते में पानी दिया और हम हाइड्रेट हो गए। एंड फाइनली वी आर एट द 3 सिस्टर्स। सो आप फिर काउंट करें, 1 2 3। सो ये है सामने द आइकॉनिक 3 सिस्टर्स। ये है फजीला, नबीला और समीला, शर्मीला, फारूकी। सो गाइस दिस इज ऑल। फाइनली कितनी देर लगी हमें? ऑलमोस्ट 1.25 घंटा लग गया। और मज़े की बात, अभी हमने वापस जाना। वापसी हम ऊबर पे जा रहे हैं, या ऊपर ऊबर मिलेगी, ऊबर पे जाएंगे। बट दिस इज दी 3 सिस्टर्स। हम जा रहे हैं बस एक। सो दिस इज ब्लू माउंटेन। अब बाकी में ब्लॉग एंड कर रहे हैं। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। थैंक यू।